हाय गाइस, तो मैं लहरे के साथ अभी हूँ और बहुत जन को ये क्यूरियोसिटी रहता है कि एक लड़की अपने बैग में क्या क्या कैरी करती है और वो मिस्ट्री किसी को पता चलता नहीं है। तो आई थॉट कि ये मिस्ट्री का अनफोल्ड कर दूँ और मैं आपको बताऊँ कि मैं अपने बैग में क्या क्या कैरी करती हूँ। सो लेट्स टेक अ स्नीकी पीकी ऑन माई बैग। So this is my favorite backpack. I am generally a backpack person क्योंकि I think ये मेरे style को ज़्यादा suit करता है than handbag. But different occasion के लिए different मैं use करती हूँ, but generally for a casual outing I prefer a backpack. And this is my favorite color. I'm going crazy for this color nowadays and the mustard yellow color. So olive green is my favorite as of now and this bag is my favorite. So let's peep in and see what I have inside. I'm sure you must be really curious to know. So the first thing that comes out is my wallet, which is designed by me. As you all know ki main entrepreneur hu and I trade finished leather and I also manufacture small leather goods. So ye wallet maine design kara hai khud. Maine iske liye koi course nahi kiya. You can say I'm multi talented. Koi baat nahi. So it's basically a wallet designed and manufactured by me. Next comes out shades. So I love wearing watches and I love carrying good classy different funky pair of glares. तो इससे क्या आप बहुत स्मार्ट भी दिखते हो और धूप से भी आपके आँखों को काफ़ी आराम मिलता है और ये एक तरह का स्टाइल स्टेटमेंट भी हो गया. सो आई लाइक कैरिंग दिस एंड दिस इज़ एन एसेंशियल फॉर मी टू कैरी पेयर ऑफ ग्लासेस एवरी टाइम आई गो आउट. नेक्स्ट इज़ माई मोस्ट फेवरेट थिंग, जो तो एसेंशियल के भी एसेंशियल है, वो है बॉडी मिस्ट. सो बेसिकली आई लव टू स्मेल गुड एंड आई लव पीपल हु स्मेल गुड एंड आई जनरली डोंट कैरी माई परफ्यूम. सो आई प्रेफर अ बॉडी मिस्ट विथ मी ऑल द टाइम, मेरे कार में, मेरे ऑफिस में, मेरे घर पे, मेरे बैग में, हर जगह एक बॉडी मिस्ट आपको पक्का मिलेगा और बैग में तो मिलना ही मिलना है. बिकॉज आई थिंक इट्स रियली इम्पॉर्टेंट फॉर यू टू स्मेल गुड, स्पेशली आप पब्लिक प्लेस में हो तो स्वेटी थिंग इज़ नॉट अ गुड थिंग. सो दिस इज़ अ नंबर वन एसेंशियल फॉर मी एंड माई फेवरेट. नेक्स्ट व्हाट आई हैव हियर इज जस्ट सम डॉक्यूमेंट्स व्हिच आई विल बी नीडिंग आफ्टर दिस. सो आई एम कैरिंग इट एज ऑफ नाउ. It's just a piece of like confidential document. I can't say what it is, so let's keep that a secret. Next, what I have is something which inspired me a lot, and I would suggest that you should get it too. So, this is my secret, and this is the secret. So, if you think that I'm a positive person by nature, that's because of this book. It inspired me a lot. And it had taught me how to manifest what I want in life, and I've actually implemented all that I've learned from the book. ये दूसरा version है, ये शायद latest वाला है और ये class 9 से जब first इसका edition निकला था secret का, तब से मैं ये book पढ़ी हूँ. तो I love this book all the time, and जब भी मैं travel कर रही हूँ by car, if I get time, if I don't have nothing to do, I don't have to talk over phone, I would definitely like to, you know, go through few of the major points. And coffee shop, maybe, you know, reading a book is good while you sip your coffee. And this book is my favorite. Other than that, मैं generally और कोई इस तरह का book नहीं पढ़ती हूँ. This helps me to get connected to the universe as well, and I believe in you know, communicating with the universe. So it's a must for all of you. Next comes my phones. ये तो obviously important है, इसके बिना तो आजकल लाइफ चलता नहीं है. हालांकि बिग बॉस के घर के अंदर मैं अपना लाइफ चला ली हूँ दो हफ्ता, बट आउटसाइड बिग बॉस का घर ये पॉसिबल है नहीं. सो दिस इज़ ऑल दैट आई कैरी इन साइड माई बैग. ओके, आई हैव दिस इज़ वेल. सो इट्स जस्ट टचअप के लिए थोड़ा चाहिए होता है, तो फाउंडेशन वो जनरली एक रहता ही है मेरे बैग में कि एंड मोमेंट में कुछ हो या ना हो, एक थोड़ा सा टचअप के लिए मेकअप का हल्का चीज़ रहना चाहिए. अदर देन दैट आई एम श्योर आई डोंट हैव एनीथिंग एल्स. नो, दैट इज़ ऑल दैट आई कैरी. तो गाइस, आई होप
कि आपको अच्छा लगा ये जान के कि मेरे बैग में क्या क्या है. मैंने ये सीक्रेट और ये मिस्ट्री रिवील कर दिया है. एंड आई रियली होप यू एंजॉय द वीडियो. आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अगर आपको इंटरेस्टिंग लगा जो जो चीज़ मैं कैरी कर रही हूँ, तो आप प्लीज़ इस वीडियो पे कमेंट करिए ताकि मुझे भी रिव्यूज़ मिले, मुझे भी पता चले कि आपको क्या क्या फील हुआ व्हेन आई शो यू व्हाट आई कैरी. एंड सब्सक्राइब टू लर्न. थैंक यू.